हेलो फ्रेंड्स, वेलकम ओवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं इन्फिनिटी JBL हार्डरॉक 410 वर्सेस सोनी SA-D40 के बीच में बैटल ग्राउंड। दोस्तों आप लोगों की डिमांड आ रही थी कि यार प्लीज इन दोनों के बीच में बैटल ग्राउंड करिए एंड बताइए कि यार इन दोनों मॉडल्स में से कौन सा बेस्ट है। सो फाइनली आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं। दोस्तों इस वीडियो को आपने पूरे एंड तक देखना है, तभी आपको पता लग पाएगा कि यार इन दोनों मॉडल्स में हमें एक्चुअल पे कौन से मॉडल का साउंड ज्यादा अच्छा मिलता है। वैसे अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो दोस्तों दोनों मॉडल्स का जो प्राइस है वो हमें 9000 के अराउंड ही देखने को मिल जाता है। सो यार कंफ्यूजन भी बहुत ज्यादा है कि यार JBL वाले को परचेस करें या सोनी वाले को परचेस करें, क्योंकि दोस्तों स्पेसिफिकेशन के हिसाब से भी देखें तो दोनों मॉडल्स हमें बराबर ही देखने को मिल जाते हैं। बट यार कंफ्यूजन बहुत ज्यादा है कि यार साउंड एक्चुअल में किस मॉडल का ज्यादा बढ़िया हमें मिलता है। सो आज की वीडियो में आपके ये सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। बाकी जैसा कि दोस्तों आप सबको पता है, हम साउंड टेस्ट वीडियो हो या बैटल ग्राउंड वीडियो, हम डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में बात नहीं करते हैं। सो मैं दोनों मॉडल्स की अनबॉक्सिंग वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको डिटेल में स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में जानना होगा तो जरूर से आप अनबॉक्सिंग वीडियोस को देख लीजिएगा। हमने अनबॉक्सिंग वीडियोस पे डिटेल पे आपको स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में बताया है। बाकी दोस्तों अगर आपको इन दोनों मॉडल्स की साउंड को और डिटेल में जानना होगा तो जरूर से आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक दे दूंगा। एंड दोस्तों अगर आपको इन दोनों मॉडल्स में से कोई सा भी मॉडल परचेस करना होगा तो डिस्क्रिप्शन में मैं दोनों मॉडल्स के परचेज लिंक भी दे दूंगा, आप जाकर परचेस कर लीजिएगा। सर वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपने बैटल ग्राउंड को स्टार्ट करते हैं। Without boarding pass, couldn't catch me, I've been moving fast. There ain't no stopping us. Fly without boarding pass, couldn't catch me, I've been moving fast. Call me a shooting fool. Baby, they know that is. Baby, they wanna show. Sing this, sing what they told. And you know how we go. Know what time it is? Marvin Devine, Uber, Axel, and you know how we do.
आपको दोनों मॉडल्स का साउंड बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। आई थिंक यार अब आपको बहुत अच्छे तरीके से पता लग गया होगा कि इन दोनों मॉडल्स में से हमें एक्चुअल पे कौन से मॉडल पर साउंड ज़्यादा बेटर मिल जाता है, क्योंकि दोस्तों इन दोनों मॉडल्स पर हमने जो साउंड कंपैरिजन करा है वो साइड बाय साइड करा है एंड सेम ट्रैक्स प्ले करके करा है, ताकि बहुत अच्छे तरीके से पता लग सके। चलिए अब मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूं। दोस्तों जैसा कि मैंने इस बैटल ग्राउंड को 4 राउंड पे करा था, वोकल क्वालिटी टेस्ट, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी टेस्ट, लाउडनेस क्वालिटी टेस्ट एंड बेस टेस्ट, ताकि दोस्तों आपको हर एक चीज के बारे में बहुत डिटेल पे पता लग सके साउंड के हिसाब से। वैसे दोस्तों दोनों मॉडल्स का मैं पावर आउटपुट आपको बता देता हूँ। इन्फिनिटी हार्डरॉक 410 का हमें टोटल पावर आउटपुट मिलता है 100 वॉट्स RMS का, एंड अगर हम बात करें सोनी SA-D40 की तो दोस्तों इसका टोटल पावर आउटपुट मिलता है 80 वॉट्स RMS का। चलिए अब मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर देता हूं। दोस्तों सबसे पहले अगर मैं बात करूं वोकल्स क्वालिटी की, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी की, तो दोस्तों यार यहाँ पर मुझे जो क्लियर विनर लगा है वो लगा है इन्फिनिटी हार्डरॉक 410। दोस्तों इस पर हमें क्लियरिटी हो या इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी, वोकल्स क्वालिटी, वो चीज़ दोस्तों बहुत ही बढ़िया हमें मिलती है। मतलब आपको क्रिस्टल क्लियर साउंड मिलने वाला है। अगर आप क्लियरिटी के शौकीन है तो मेरे हिसाब से दोस्तों आपको इन्फिनिटी हार्डरॉक 410 को परचेज कर लेना चाहिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों लाउडनेस की। यार लाउडनेस में मुझे दोनों मॉडल्स का जो परफॉर्मेंस है वो बराबर का लगा। ऐसा नहीं कह सकते हम कि यार इन्फिनिटी हार्डरॉक 410 का जो लाउडनेस है वो ज़्यादा बेटर है या सोनी SA-D40 की लाउडनेस ज़्यादा बेटर है। दोनों का लाउडनेस परफॉर्मेंस हमें बराबर का लगा। चलिए दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ यार कि बेस कौन से मॉडल पर हमें ज़्यादा बढ़िया मिलता है। दोस्तों वैसे मैंने आपको सैंपल दे दिए हैं एंड आपको बहुत अच्छे तरीके से पता लग गया होगा किस मॉडल पर हमें थोड़ा पंच मिलता है बेस पे, डीप बेस मिलता है। सो मुझे वैसे अपना एक्सपीरियंस जरूर से कमेंट पे बताइएगा। चलिए अब मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस बता देता हूँ कि यार बेस इफेक्ट मुझे कौन से मॉडल का ज़्यादा बढ़िया लगा है। दोस्तों टू बी ऑनेस्ट बता रहा हूँ ये चीज़ आपको, इन्फिनिटी हार्डरॉक 410 का जो हमें बेस है वो ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, ज़्यादा डीप है, पंच ज़्यादा अच्छा है। सो मेरे हिसाब से दोस्तों अगर आपको अच्छी धमक चाहिए ना बेस में तो आपको इन्फिनिटी हार्डरॉक 410 को परचेज करना चाहिए। अब बात कर लेते हैं सोनी SA-D40 की। दोस्तों यार सोनी SA-D40 पर भी बेस अच्छा है, बट अगर मैं कंपेयर करूं या साइड बाय साइड कंपैरिजन के हिसाब से देखूं तो दोस्तों यार यहाँ पर मुझे इन्फिनिटी हार्डरॉक 410 का जो बेस है वो ज़्यादा बढ़िया लगा है। सो मेरे हिसाब से दोस्तों अगर आप बेस लवर हैं तो आपको इन्फिनिटी हार्डरॉक 410 को परचेज करना चाहिए, वो आपके लिए एक ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। बाकी दोस्तों यार फीचर्स वाइज तो दोनों मॉडल्स हमें सेम ही मिलते हैं, दोनों में ही हमें LED डिस्प्ले नहीं मिलता है एंड कनेक्टिविटी ऑप्शन भी हमें सेम ही मिलते हैं। सो वो चीज़ यार दोस्तों आप अनबॉक्सिंग वीडियोस में देख लीजिएगा दोनों मॉडल्स पर हमें डिटेल पे क्या क्या स्पेसिफिकेशंस मिलते हैं। अगर दोस्तों आप और ब्रांड्स में जा सकते हैं तो यार हमें FND पे काफ़ी अच्छे मॉडल्स देखने को मिलते हैं, जेब्रॉनिक्स पे काफ़ी अच्छे मॉडल्स देखने को मिलते हैं। बट दोस्तों अगर आपको सोनी या JBL में से परचेज करना है तो मैंने आपको बता दिया है कि यार आपको इन्फिनिटी हार्डरॉक 410 को परचेज करना चाहिए। अभी के टाइम में थोड़ा ज़्यादा बेटर साउंड आउटपुट हमें मिलता है। सो यही था मेरा लाइव एक्सपीरियंस जो कि मैंने टू बी ऑनेस्ट आपको बता दिया है। फिर भी दोस्तों अगर आपका कोई डाउट रहेगा तो जरूर से मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं उसका आंसर आपको कर दूंगा। बाकी दोस्तों यार अगर आपको इन दोनों मॉडल्स के साउंड को और डिटेल में जानना होगा तो जरूर से आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की ID का लिंक दे दूंगा। बाकी दोस्तों मैंने आपको दोनों मॉडल्स के परचेज लिंक डिस्क्रिप्शन में दे ही रखे हैं। अगर आपको कोई सा भी मॉडल परचेज करना होगा तो जाकर जरूर से परचेज कर लीजिएगा। सो यार आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।